हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम देखने वाले स्टैंडर्ड 9 साइंस एंड टेक्नोलॉजी 15 चैप्टर लाइफ प्रोसेस इन लिविंग ऑर्गेनिज्म उसकी एक्सरसाइज। तो चलिए देखते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन। तो अपना फर्स्ट क्वेश्चन है मैच द पेयर एंड एक्सप्लेन। आपको दो ब्रैकेट दिए हुए ए एंड बी, तो उनका पेयर मैच करनी है। यहाँ पर आंसर है पहले का है ग्रोथ ऑफ पोलन ट्यूब टूवर्ड्स होल, तो उसका आंसर है केमोट्रॉपिक मोमेंट। ग्रोथ ऑफ शूट सिस्टम फोटोट्रॉपिक मोमेंट। थ्री ग्रोथ ऑफ रूट सिस्टम ग्रेविट्रॉपिक मोमेंट। और फोर्थ ग्रोथ टूवर्ड्स वाटर हाइड्रोट्रॉपिक मोमेंट। क्वेश्चन टू है कंप्लीट द पैराग्राफ। आंसर द मिल्क वॉज ऑन द स्टोव रसिका वार इन ग्रोस वॉचिंग टेलीविजन। She smelled something burning. She ran toward the kitchen. The milk was boiling over. She held the vessel with the hair bare hands, but screaming, she let it to go at once. This activity was controlled by digest cell. तो activity controlled by nerve cell. मतलब यहाँ पर उन्होंने ये पूछा है, रस्सी का थी उन्होंने रस्सी का, तो उन्होंने स्टोव पे क्या रखा था, मिल्क रखा था। तो उसको लगा कि कहीं तो कुछ तो चल रहा है, तो उसने किचन में जाकर देखा, तो उसको लगा कि तो उसने देखा कि दूध पूरा बॉइल हो चुका है, तो उसने अपने हाथ से पकड़ लिया। तो क्या हुआ, तो एक्टिविटी किसने कंट्रोल किए, तो नर्व सेल ने कंट्रोल किए। स्पेशल एंड्स ऑफ डेंड्राइट्स इन दिस सेल्स कलेक्टेड द इंफॉर्मेशन फ्रॉम वेयर टू वॉज ट्रांसफर टू द सेल बॉडी एंड टूअर द टर्मिनल एंड of the axon. The chemical produced at the terminal end passes through the minute space that is synapse. In this way, impulses were conducted in the body and the process of replication was completed. By conducting the impulse from nerve cell to muscle cell. ठीक है, ये आपका आंसर से। थ्री है राइट नोट्स ऑन। फर्स्ट है रूट प्रेशर। अगर आप चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। आंसर द प्रेशर क्रिएटेड इन द रूट सेल्स इज कॉल्ड रूट प्रेशर। रूट सेल्स आर इन कॉन्टेक्ट विद वाटर एंड मिनरल्स इन द सॉइल, बट द कॉन्सेंट्रेशन इन साइड द सेल एंड द कॉन्सेंट्रेशन इन द सराउंडिंग सॉइल इज डिफरेंट from each other and thus there are concentration gradient created. Due to concentration gradient, the water and minerals from the surrounding areas enter in the root cells. Due to this, the root cell become turgid and exert pressure on the adjacent cell. For due to root pressure, the water and minerals enter in the xylem present in the roots. To reduce this difference in concentration, they are continuously pushed towards. This continuous movement creates water column. This water column is continuously pushed ahead. The pressure exerted by the root cell thus is sufficient to lift the water up in the small shrubs and small tree. To a transpiration. Answer: there are stomata on leaves of the plant. Through this opening, the excess of water is thrown out in the form of water vapors. This process is called transpiration. Second, there are two guard cells around the opening of stomata. They have an external membrane. They control the opening and closing of the stomata. Three, also some amount of water is lost due to evaporation from the leaves. Fourth, as a result, water level in epidermal layer of leaf decrease. To compensate this loss, more water is brought to the leaves through the xylem. 6. Transpiration thus helps in absorption of water and minerals and their distribution to all parts of the plant. 7. Root pressure pushes the water up during at the night time. 3. Nerve cell. Answer. First, neurons are structural and functional unit of the nervous system. They carry impulses from one place to other.
Second, neurons is the largest cell of the body, which measure to about few meters in length. 3. Neurons is also called a nerve cell and it has the ability to generate and conduct electrochemical impulse. 4. Every neuron has three main parts, white, cytosome of cell body, axon and dendrites. Dendrites pick up the electrochemical signal produced. These signals are transferred to cytosome and from cytosome, they are sent to axon. From axon, one neuron, the impulse is given to dendrites to next neuron. The cells called neurogilla support the nerve cells and help in their functioning. Nerve is formed of neurons and neurological cells together. फोर्थ है ह्यूमन ब्रेन। अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। आंसर, ह्यूमन ब्रेन इज हाईली इवॉल्व्ड ब्रेन। इट इज द मेन कंट्रोलिंग सेंट्रल ऑफ नर्वस सिस्टम। इट इज द पार्ट ऑफ सेंट्रल नर्वस सिस्टम। इट इज अ वेरी प्रोटेक्टेड इन साइड द क्रैनियम और क्रैनियल कैविटी। सेकेंड, द ब्रेन इज इनक्लोज बाय meninges, which are protective coverings. 3. There are hollow ventricles inside the brain, which are filled up the cerebrospinal fluid. This fluid is protective and nourishing in function. बाकी का आंसर यहाँ पर आपको दिया हुआ है, यहाँ से आप डायरेक्टली लिख सकते हैं। फिफ्थ है रिफ्लेक्सेशन। आंसर फर्स्ट, रिफ्लेक्सेशन इज द इमीजिएट एंड इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स गिवन टू स्टिमुलस फ्रॉम द एनवायरमेंट। सेकेंड, द रिफ्लेक्सेशन इज सो स्पॉन्टेनियस दैट इट इज डज नॉट रिक्वायर थिंकिंग और कंट्रोल बाय आवर ब्रेन। रिफ्लेक्सेशन आर नॉट कंट्रोल बाय ब्रेन, बट द कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन इज मेंटेन बाय द रिफ्लेक्सेशन बाय विच द लोड ऑन द ब्रेन इज रिड्यूस। दे आर सर्वाइवर value as a person is saved from the dangerous situation due to reflexation. बाकी का आंसर आपको दिया हुआ है, यहाँ से आप लिख सकते हैं। क्वेश्चन फोर है, नेम द हार्मोन्स ऑफ द फॉलोइंग एंडोक्राइन ग्लैंड्स एंड द फंक्शन ऑफ इच। फर्स्ट है पिट्यूटरी। अगर आप चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। फर्स्ट है ग्रोथ हार्मोन। दिस हार्मोन ब्रिंग अबाउट द ग्रोथ ऑफ द बॉडी, especially growth of bones. The transformation of child into adult is mainly due to this hormone. बाकी का आंसर आपको यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ से आप directly लिख सकते हैं, ठीक है? Fourth, prolactin. Prolactin helps the process of milk production in lactating mothers, ठीक है? Fifth, follicle stimulating hormones. Follicle stimulating hormones help in the growth and control of gonads. 6. Luteinizing hormones. The mature ovum is liberated from the ovary of the woman under the influence of LH. This process is called ovulation. 7. आप यहाँ से देखकर 7 और 8 आप यहाँ से देखकर कॉपी कर सकते हैं, ठीक है? सेकेंड है थायरॉइड। आंसर, थायरॉइड सीक्रेट्स टू हार्मोन्स, थायरोक्सिन एंड कैल्सिटोनिन। थायरोक्सिन कंट्रोल ग्रोथ ऑफ बॉडी एंड द बेसल मेटाबॉलिक रेट। कैल्सिटोनिन कंट्रोल्स कैल्शियम मेटाबॉलिज्म एंड कैल्शियम लेवल इन ब्लड। अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। थर्ड है एड्रेनल। आंसर, the cortex that is outer part of the adrenal gland produces corticosteroids. The inner part of medulla noradrenaline secretes corticosteroids. Adrenal bring and about regulation and balance of levels of Na and K and stimulates metabolism. It also takes place part in glucose metabolism. बाकी का आंसर आप यहाँ से लिख लीजिए। फोर्थ है थाइमस। अगर आप चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। आंसर, थाइमस कंट्रोल द सेल विच गिव राइज टू इम्यूनिटी विद द हेल्प ऑफ इट्स हार्मोन कॉल्ड थाइमोसिन। फिफ्थ है टेस्टिस।
Testes are the male gonads and they secrete testosterone, which is very important hormones in male. बाकी का आंसर आप यहां से लिख सकते हैं. सिक्स है ओवरी. आंसर, ओवरीज आर द फीमेल गोनाड्स दैट प्रोड्यूस टू हार्मोन्स कॉल्ड एस्ट्रोजन एंड प्रोग्रेस्टेरॉन. एस्ट्रोजन ट्रांसफर गर्ल्स इनटू वुमेन बाय डेवलपिंग द सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स. द इनर लाइनिंग ऑफ द यूटेरस कॉल्ड एंडोमेट्रियम इज स्टिमुलेटेड टू ग्रो ड्यू टू एस्ट्रोजन. बाकी का आंसर यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर यहाँ से डायरेक्टली कॉपी कर सकते हैं. फिफ्थ, ड्रॉ एंड लेबल द डायग्राम. फर्स्ट है ह्यूमन एंडोक्राइन ग्लैंड. तो आपको यहाँ पर डायग्राम दी हुई है, यहाँ से आप डायरेक्टली मार्क कर लीजिए. ठीक है. सेकेंड है ह्यूमन ब्रेन. आंसर, तो यहाँ पर ह्यूमन ब्रेन की डायग्राम दी हुई है. ठीक है, यहाँ से आप डायरेक्टली लिख लीजिए. अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए. थर्ड है नेफ्रॉन. तो नेफ्रॉन की डायग्राम यहाँ पर दी हुई. ठीक है. फोर्थ है नर्व सेल. तो नर्व सेल की यहाँ पर डायग्राम दी हुई है, जैसे डेंड्राइट, न्यूक्लियस, सेल बॉडी, एक्सॉन. ठीक है. फिफ्थ है ह्यूमन एक्सटरी सिस्टम. तो यहाँ पर वुमन एक्सटरी सिस्टम की डायग्राम दी हुई. सिक्स है आंसर द फॉलोइंग. ए एक्सप्लेन केमिकल कोऑर्डिनेशन इन ह्यूमंस एंड गिव द नेम्स एंड फंक्शन ऑफ सम हार्मोन्स. आंसर, द ग्लैंड सीक्रेट हार्मोन डू नॉट हैव डक्ट्स. हार्मोन आर रिलीज डायरेक्टली इन टू ब्लड स्ट्रीम एंड रीच द टारगेट ऑर्गन. द एंडोक्राइन सिस्टम वर्क्स इन एसोसिएशन विद नर्वस सिस्टम टू कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट अवर बॉडीज. सम ऑफ हार्मोन्स प्रोड्यूस बाय पिट्यूटरी आर. तो यहाँ पर आपको बाकी का आंसर दिया हुआ है, यहाँ से आप डायरेक्टली कॉपी कर लीजिए. पिछले पेज ने हमें थ्री लिखे थे. ठीक है. यहाँ पर फोर्थ है वैसोप्रेसिन. स्टिमुलेट रीअब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर फ्रॉम द डिस्टल ट्यूबल्स एंड हेंस प्रिवेंट लॉस ऑफ वाटर थ्रू यूरिन. उसको हम क्या क्या बोलते हैं, ड्यूरेसिस भी बोलते हैं. देयरफॉर आल्सो कॉल्ड एंटीडायरेटिक हार्मोन इसे बोलते हैं. बाकी का आंसर यहाँ पर आपको दिए हुए, यहाँ से आप लिख सकते हैं. ठीक है. बी है एक्सप्लेन द डिफरेंस बिटवीन एक्सटरी सिस्टम ऑफ ह्यूमंस एंड प्लांट. आंसर, ह्यूमन के एक्सटरी सिस्टम और एक्सटरी सिस्टम ऑफ प्लांट, उसका पॉइंट देख लेते. फर्स्ट है द एक्सटरी सिस्ट प्रोडक्ट्स ऑन ह्यूमन आर टॉक्सिक. दे आर हार्मफुल इफ स्टोर इन द बॉडी. दस दे आर थ्रोन आउट ऑफ द बॉडी रेगुलर. फर्स्ट, प्लांट स्टोर द एक्सटरी प्रोडक्ट्स इन देयर बार्स और अदर प्लांट पार्ट्स. बाकी का आंसर है, यहाँ पर आपको दो तीन पॉइंट दिए हुए, वो यहाँ से डायरेक्टली कॉपी कर लीजिए आप. सी एक्सप्लेन कोऑर्डिनेशन इन प्लांट विद द हेल्प ऑफ सुटेबल एग्जांपल. आंसर, फर्स्ट, मोमेंट ऑफ ग्रोथ ऑफ एनी पार्ट ऑफ प्लांट इन रिस्पॉन्स टू एक्सटर्नल स्टिमुलस इज कॉल्ड ट्रॉपिज्म और ट्रॉपिक मूवमेंट. सेकेंड, द रूट सिस्टम ऑफ एनी प्लांट रिस्पॉन्स टू लाइट स्टिमुलस, दैट इज इट ग्रो टुवर्ड द सोर्स ऑफ लाइट. द मोमेंट शोन बाय प्लांट टुवर्ड द सोर्स ऑफ लाइट इज कॉल्ड फोटोट्रॉपिक मूवमेंट. बाकी का आंसर यहाँ पर आपको दिया हुआ है, यहाँ से डायरेक्टली कॉपी कर सकते हैं. ठीक है. सेवन है एक्सप्लेन योर ओन वर्ड विथ सुटेबल एग्जाम्पल. वॉट इज मीन बाय कोऑर्डिनेशन. अगर आप चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए. आंसर, फर्स्ट, द डिफरेंट प्रोसेसेस इन द बॉडी ऑलवेज ऑकर्स इन प्रॉपर सिक्वेंस विच इज कॉल्ड अ कोऑर्डिनेशन. सेकेंड, इन मल्टीसेलर ऑर्गेनिज्म सेवरल डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन सिस्टम फंक्शन एंड फंक्शन साइमल्टेनियसली. थ्री, लाइफ कैन फंक्शन स्मूथली इफ देयर इज कोऑर्डिनेशन बिटवीन ऑल दिस डिफरेंट ऑर्गन सिस्टम और ऑर्गन एंड द स्टिमुलाई इन द सराउंडिंग. द सिस्टमेटिक रेगुलेशन ऑफ डिफरेंट प्रोसेसेस इज इन कंट्रोल, दैट इज बीटिंग ऑफ हार्ट एंड रेस्पिरेशन इज ऑलवेज कोऑर्डिनेटेड विद ईच अदर.
बी ए हाउ डज एक्सक्रीशन ऑकर्स इन ह्यूमन बींग। आंसर फॉर द वेस्ट दैट आर प्रोड्यूसेस ह्यूमन बॉडी आर रिमूव बाय द प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन। सेकेंड ह्यूमन बॉडी कंसिस्ट ऑफ नंबर ऑफ एक्सटर्नल ऑर्गन्स सच एज लिवर स्किन किडनीज एक्सेट्रा बट देर इज स्पेशलाइज सिस्टम इन ह्यूमन दैट हेल्प्स टू प्यूरिफाइज ब्लड दैट इज कॉल्ड एक्सटर्नल सिस्टम। इट कंसिस्ट ऑफ किडनीज यूरेटर्स यूरेथ्रा यूरिनरी ग्लैंड। बाकी का आप आंसर यहाँ से आप लिख सकते हैं। सी है हाउ इज एक्सक्रीशन इन प्लांट यूजफुल टू ह्यूमन बींग्स। आंसर फर्स्ट द वेस्ट प्रोडक्ट विच आर नॉट यूजफुल फॉर द ट्री ट्री कैन बी वेरी यूजफुल फॉर द ह्यूमन बींग्स। एग्जाम्पल द लैटेक्स ऑफ रबर गिव वेरियस रबर प्रोडक्ट्स। थ्री गम रेजिन आर वेस्ट मटेरियल फॉर प्लांट्स बट दे हैव वेरियस यूज फॉर मैन। फोर्थ द वेस्ट सब्सटेंसेस ऑफ प्लांट आर ऑल्सो स्टोर इन वैक्यूल्स ऑफ लीफ सेल्स इन द वेरियस प्लांट पार्ट्स। व्हेन दिस लीव्स एंड अदर पार्ट्स फॉल ऑफ दे एक्ट लाइक मैन्यूअर्स। डी डिस्क्राइब द ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम इन प्लांट्स। आंसर द ट्रांसपोर्टेशन इन केस ऑफ प्लांट अकर्स ड्यू टू टू मेन प्रोसेसेस सच एज रूट प्रेशर एंड ट्रांसपिरेशन। सेकेंड सिमिलरली ड्यू टू ट्रांसलोकेशन द फ्लोएम कैरीज द फूड एज पर रिक्वायरमेंट ऑफ द प्लांट। थ्री द कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ प्लांट सच एज जाइलम एंड फ्लोएम हेल्प द ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर एंड फूड रिस्पेक्टिवली। थँक्स फॉर वॉचिंग व्हिडिओ. इयत्ता 9वीच्या मराठी सेमी आणि इंग्रजी या माध्यमांच्या सर्व विषयांच्या स्वाध्यायाच्या नवनवीन व्हिडिओसाठी चॅनलला सबस्क्राईब नक्की करा. व्हिडिओला लाईक करा, कमेंट करा आणि वर्गमित्रांना शेअर करा.